अस्सलाम वालेकुम, ये है दी AMK E-Store CNC लेजर कटिंग सर्विस। आज हमने 1 मिली में एल्यूमिनियम शीट को कट करके बनाया पिज्जा फ्राई पन का डिजाइन, एक गोल सर्कल जिसमें स्मूथ राउंड होल्स कट किए गए। देखिए कैसे लेजर मशीन बिल्कुल एक्यूरेसी के साथ एल्यूमिनियम को कट करती है, हर एज क्लीन, हर होल परफेक्ट। हमारी CNC लेजर कटिंग सर्विस ऑफर करती है माइल्ड स्टील, स्टेनलेस स्टील, ब्रास और एल्यूमिनियम की हाई प्रिसिजन कटिंग, इंडस्ट्रियल पार्ट्स और फंक्शनल डिजाइन जैसे ये फ्राई पन। बेस्ट प्राइसेस, फास्ट डिलीवरी और गारंटीड क्वालिटी। अपने आइडियाज को मेटल पर रियलिटी बनाना है? ट्रस्ट दी AMK E-Store CNC लेजर कटिंग सर्विस। व्हाट्सएप करें 0374262254।